ये आज हम आपको ले चलते हैं अपने किचन गार्डन में। देखिए छोटे से हमारा जो कूलर का नीचे की टंकी होती है उसमें हमने बोई है अरबी। इसमें हमने सिर्फ 6 पेड़ बोए हैं, इतने ढेर सारे पत्ते निकलेंगे और इसका हम क्या करेंगे वो भी आप लोग एंड तक ज़रूर देखना। नमस्कार, आर्यस वर्ल्ड में आप सभी का स्वागत है। तो आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। जैसे कि होता है ना, ऐसे हम मार्केट से लेके आते हैं तब इसका कोई चीज़ बनाते हैं वो, और हमारे जो अपने हाथ से उगाई सब्जी होती है उसकी कुछ टेस्ट ही अलग होता है और एक खुशी मिलती है। तो देखिए मैंने इस पे छोटी वाली जो तुरई होती है वो बोई है और इसमें कद्दू का पेड़ है और ये हमने अरबी बोई है। तो देखिए ढेर सारे हम पत्ते कट कर लिए हैं और जितनी भी तुरई थी हमारी सारी तुरई भी तोड़ लिए हैं। हम कई बार इसमें से निकाल चुके हैं। तो चलिए इनको हम अलग कर देते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं सुतपुतिया। आप लोग क्या बोलते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और सॉरी, आज वीडियो थोड़ा लेट हो गई, थोड़ा कुछ तबीयत भी हमारी नहीं सही थी इस वजह से, लेकिन मैं आप लोगों के साथ में ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। देखिए कितने ढेर सारे और कितने ताज़े और फ्रेश पत्ते निकले हैं। इनको हम सबसे पहले तो क्या करेंगे, सारे डंठल को अलग कर लेंगे और एक बर्तन में हम इस तरह से कट कर लेंगे। जब भी इसे हम कट करते हैं तो क्या होता है, हमारे हाथों में खुजली सी होने लगती है। इसके लिए आपको हाथों में सबसे पहले थोड़ा सा सरसों का तेल लगा लेना चाहिए, जिससे कि आपके हाथों में खुजली नहीं होगी। और ये डंठल हम फेंकेंगे नहीं, इसको हम दाल के अंदर डाल करके इसकी दाल बना सकते हैं और ये दाल भी बहुत अच्छी लगती है। इन पत्तों का क्या करना है चलिए उसको हम बताते हैं। इसको सबसे पहले तो हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। इनको धुलने के बाद में एक एक पत्ता इस तरह से हम निकाल के सारा हम अलग कर लेंगे, जिससे कि सारा पानी इसका निचुड़ जाए। इस पे पानी वैसे रुकता नहीं है। अब हम आगे इसके लिए 1 कटोरी चने की दाल भिगो करके रख दिए थे 2-3 घंटे पहले, और 1 कटोरी मूंग की दाल है या उड़द की दाल जो भी आपको पसंद हो। उसको भिगोने के बाद में चलिए इसे हम थोड़ा सा मोटा दरदरा पीसेंगे, बहुत बारीक नहीं करना है। इस तरह से सारी दाल को हमें पीस लेना है। और फिर इसको कैसे बनाते हैं, आप लोग कैसे बनाते हैं वो भी आप लोग ज़रूर बताइए। वैसे तो मैं आप लोगों को एक टिप्स के भी तौर पर आपको बता रही हूँ कि किस तरह से हम लोग बनाते हैं, क्योंकि बहुत से लोग अलग अलग तरीके से बनाते हैं और हम अलग तरीके से बनाते हैं। सबका तरीका अलग अलग होता है। इसको आप लोग क्या बोलते हैं। इस तरह से पत्ते को सबसे पहले हमें बेलन से बेल लेना है। इससे क्या होगा कि हमारा जो पत्ता बीच में थोड़ा सा टेढ़ा होता है उसको बनाने में फिर दिक्कत होती है। तो बेलन से बेलने से इसकी जो नसें होती हैं वो सही से सही हो जाती हैं। फिर इस पर हम जब दाल लगाते हैं तो बहुत ही अच्छे से बनती है। बहुत से लोगों का क्या है कि आप बेसन लगा के बना देते हैं या कैसे भी बनाते हैं, लेकिन इस तरह से आप एक बार बना करके अगर खाएंगे तो आपका बहुत ही अच्छे से ये पकौड़ियाँ बन के तैयार होती हैं। हमारे यहाँ तो इसको सेवढ़ा बोला जाता है। आप लोगों के यहाँ इसको क्या बोलते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। देखिए इस तरह से सारे हमने बेल के रख लिए हैं। अब इसमें डाल देंगे हम हींग इसलिए डालेंगे क्योंकि उड़द की दाल जो होती है ये हमारे डाइजेशन सिस्टम को सही रखती है हींग डालने से। अब इसमें हमने जो मसाला डाल दिया है, इसमें नमक मिर्च और धनिया है, लहसुन है, जो भी है सारे मसाले इसके अंदर ऐड कर देने हैं। अच्छे से मसाले सारे ऐड कर दें। चाहे तो आप पिसा मसाला डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह से अगर मसाला लगाएंगे तो आपकी जो दाल है ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इस तरह से पत्ते को रखना है और रखने के बाद में इसके ऊपर दाल अच्छे से लगा देना है, पूरे पे लगाना है। नहीं तो ये अगर दाल नहीं होगी तो पत्ते खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। अब क्या करेंगे, दूसरा पत्ता इस तरीके से रखेंगे और इसके ऊपर फिर से दाल लगा लेंगे। इसी तरह से हम सारे पत्ते लगा करके और फिर एक बड़ा पत्ता रख देंगे। छोटे बड़े सारे पत्ते आप इसी तरह से रख सकते हैं और उसके ऊपर दाल बराबर लगा करके रखना है। अब कई लोगों को हमने देखा है कि उसको पहले बॉईल करते हैं और हम आपको डायरेक्ट बना करके दिखाएंगे और ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। एक बार आप लोग ज़रूर, जैसे कि होता है कई लोग कहते हैं कि कच्ची दाल भरते हैं तो फिर इसको काटने में दिक्कत होती है, लेकिन आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। साइड में इस तरह से आप फोल्ड कर दीजिए। नहीं फोल्ड करना है तो ऐसे ही रखिए। अब इसी तरह से सारे बना करके रख लीजिए। देखिए अब हम इधर कढ़ाई को चढ़ा देते हैं, एक बनाते जाएंगे और इसको कट करते जाएंगे और इसी तरह से हम डायरेक्ट तेल में फ्राई करेंगे। ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। आपको घंटों बैठ करके पहले बॉईल करो फिर बाद में फ्राई करो, ये झंझट आपका ख़त्म हो जाता है। सिर्फ डायरेक्ट आप तेल में तल सकते हैं। देखिए इस तरह से हमें काट लेना है। आपके पत्ते बिल्कुल भी अलग नहीं होंगे।
इसमें हम इसीलिए आप लोगों के साथ में शेयर किया ये वीडियो, क्योंकि बहुत से लोगों का कहना है कि ऐसे डायरेक्ट पत्ते जब हम बनाते हैं तो हमारे जैसे गले में गला पकड़ लेता है या कुछ भी होता है, लेकिन इस तरह से आप बनाएंगे कभी भी आपके पत्ते गला नहीं पकड़ेंगे और ये खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। ये चाय के साथ में आप इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इसकी आप सब्जी भी बना सकते हैं। अब जैसे कि इस तरह से हम एक एक करके डाल देंगे और तेल को हम मीडियम गैस पे ही जलाएंगे, मतलब बहुत ज़्यादा हाई नहीं करेंगे। फिर धीरे धीरे इसको हमें पकने देना है और जब ये पक जाएंगे तो इसको हम गोल्डन ब्राउन तक पकाना है। इस तरह से देखिए, जितने आ जाएं एक बार में उतने आप डाल दीजिए और फिर पलट दीजिए और ये बहुत अच्छे से पक जाते हैं। कहीं आपकी ये दाल कच्ची नहीं रहेगी। बस थोड़ा सा ध्यान देना है जब भी इसे बनाएं तो गैस को एकदम मीडियम रखें, ताकि ये अंदर तक दाल सारी पक जाएगी और पकने के बाद में ये बहुत ही कुरकुरे से, मतलब ऊपर से कुरकुरे रहेंगे, अंदर से सॉफ्ट रहते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो आज का मकसद हमारा सिर्फ यही था कि जैसे अरबी के पत्ते आपको बनाना है तो आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपके अरबी के पत्ते बहुत ही टेस्टी बनते हैं और जब घर से तोड़ करके बनाते हैं तो और भी अच्छे लगते हैं। तो देखिए, इस तरह से हम इसको फ्राई कर लिए हैं। आप चलिए इनको हम निकाल लेते हैं। बस इसी तरह से आपको पकाना है, ऐसे साइड में कर दीजिए ताकि एक्स्ट्रा तेल इसका निकल जाए और फिर बाद में जितने बचे हुए हैं उनको भी आप इसी तरह से डाल सकते हैं। तो उम्मीद करूंगी आज की वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी और इसे आप चाय के साथ खा सकते हैं, स्नैक्स की तरह बहुत ही अच्छे लगते हैं और चाहे तो इसकी आप सब्जी भी बना सकते हैं। तो उम्मीद करूंगी आज की ये वीडियो आप लोगों को अच्छी ज़रूर लगी होगी। प्लीज़ आप लोग वीडियो को वॉच तो करते हैं ना, लाइक करते हैं ना ही चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, तो प्लीज़ आप लोग अपना सपोर्ट ज़रूर करते रहिए। हम इसी तरह की वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर करते रहते हैं, नई नई टिप्स आप लोगों को बताती हूँ। मेरी उम्मीद यही रहती है ऐसी टिप्स लाऊं जो कि आपके काम आए और आपका एक भी पैसा ना खर्च हो। तो कभी भी आपका मन करे, आपके किचन में कोई भी गमले हैं नहीं, अगर इस तरह की टंकी है तो आप छोटे से गमले में भी अरबी बो सकते हैं और ये बहुत अच्छे से उग जाती है। जब भी लाएं तो छोटी अरबी निकाल करके उसको अपने गमले के अंदर लगा दीजिए और पत्ते आपके तैयार हो जाएंगे। ज़्यादा दिन भी नहीं लगते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा 20 दिन में आपके पत्ते बहुत अच्छे से निकल आते हैं। तो ये देखिए, ये हमारी बनके तैयार हैं। अब आपको मैं कट करके दिखाती हूँ, ये अंदर तक बहुत अच्छे से पक गई हैं। तो देखिए, अगर स्टैंड पे लगा करके बनाते हैं तो फुल वीडियो दिखाई देता है, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है बिना स्टैंड के ही बना लेते हैं। हम चाकू से कट करेंगे और इसे आप चाय के साथ खा सकते हैं। तो मैं फिर इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो के साथ में आप लोगों के साथ में आऊँगी। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये कैसे बने हैं। धन्यवाद।